अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ियाम ज़फ़र एंड आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जो कि पाकिस्तानी मार्केट पर आपको 50,000 रुपीज़ का कॉस्ट करेगा। यार पीसी बिल्ड नहीं मतलब पूरा सेटअप ही ये बिल्ड होने वाला है एंड वीडियो बनाने का सिंपली मकसद यही था कि आप लोगों की हेल्प हो एंड मुझसे काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही है कि मैंने कुछ टाइम से वीडियोज अपलोड नहीं करी है पीसी बिल्ड्स की, तो आज से हम ये सीरीज अपनी कंटिन्यू रखते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो फटाफट से कर दे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बने बेल आइकन को भी कर दे प्रेस, और इसके अलावा कर दो भाई को इंस्टाग्राम पे फॉलो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम बात करते हैं अपने सेटअप के दीगर कंपोनेंट्स की, जो कि ऑब्वियसली माउस, कीबोर्ड एंड मॉनिटर हैं। मॉनिटर में मैं हमेशा ये रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपकी रेंज कम है तो आपने सिंपल यहाँ पर मॉनिटर एक बाय कर देना है जो कि आपको 5 से लेकर 6,000 के अराउंड मिल जाएगा। रेजोल्यूशन नॉर्मल उसकी 900p की होती है, अगर आप थोड़ा सर्च करेंगे तो आपको मे बी 1080p वाला मिल जाए, बट ये थोड़ा क्वाइट मुश्किल हो जाता है। मैक्सिमम आपको 900p तक का ही मिल सकता है इस रेंज में, और हर्ट्ज जो होते हैं वो अमूमन आपको 65 हर्ट्ज या 75 हर्ट्ज यही देखने को मिलते हैं एंड इस प्राइस टैग में ऑब्वियसली आपको यही मिलेगा। यूज्ड में होते हैं एंड अगर माउस कीबोर्ड की बात करें तो माउस एंड कीबोर्ड बहुत आपने कोशिश करनी है कि 2000 के अंडर ही बाय करें। वैसे तो आपको माउस और कीबोर्ड डिसेंट वाले 600 रुपए में मिल जाते हैं, बट स्टिल मैं आप लोगों का बजट 2000 तक रख रहा हूँ कि आपको इसके अंडर मिल जाएंगे, वरना यहाँ से भी कुछ ना कुछ पैसा हमारा बचेगा। तो ये पूरा हो गया सेटअप। अब बात करते हैं सीधा यहाँ पर पीसी की। फॉर द पीसी हम यहाँ पर जो प्रोसेसर यूज करने वाले हैं वो कोर i5 का 4th जनरेशन यूज करने वाले हैं। गालियां मत सुनाना, मैं बता रहा हूँ मैं क्यों यूज कर रहा हूँ इस प्रोसेसर को, आगे जाके कंप्लीट गाइड करने वाला हूँ। मदरबोर्ड की बात करें तो हम यहाँ पर मदरबोर्ड H81 ही यूज करेंगे, बट स्टिल अगर तो आपको पीसी महंगा देखने को मिल रहा है अगर आप सिटी वाले एरिया में नहीं है, अगर आप किसी विलेज एरिया में तो मे भी पॉसिबल कि आपको ये महंगा मिल सकता है पीसी, तो आपने सिंपल प्री बिल्ड की तरफ जाना है, बट मेक श्योर यहाँ पे पावर सप्लाई अपग्रेड हो जाए, जो मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। रैम आपने 8GB यूज करनी है, फिलहाल 8GB इनफ है, बाद में जब भी आपको पैसा मिले या फिर जो ऊपर से पैसा हमारा बचेगा अगर माउस कीबोर्ड से, तो आप यहाँ पे इन्वेस्ट करके रैम 16GB कर दिएगा। 128GB की SSD लाजमी लगाना, वरना पीसी बिल्कुल बेकार चलेगा, कोई मजा नहीं आने वाला। 500GB की हम यहाँ पर हार्ड ड्राइव यूज करने वाले हैं। 500 वॉट 80+ की आपने पावर सप्लाई यूज करनी है एटलीस्ट, ताकि आपको इन फ्यूचर भी ग्राफिक्स कार्ड लगाते हुए कोई मसला ना आए। एंड अगर आप प्री बिल्ड पीसी भी यूज करते हैं तो आपको पावर सप्लाई चेंज करवाकर 500 वॉट की लगानी है, थोड़ा सा ही पैसे ऊपर लगेंगे यार। और जो प्री बिल्ड में पुरानी वाली पावर सप्लाई लगेगी ऑब्वियसली इसके पैसे भी आपको मिलेंगे, तो कुछ पैसे डालने के बाद आपको 500 वॉट की पावर सप्लाई मिल जाएगी, बट मेक श्योर 80+ में हो। केस यहाँ पे ऑब्वियसली नॉर्मल करने वाले हैं, वरना मसला हो जाएगा बजट को लेकर। और टोटल गेम प्राइस की बात करें तो आपको अराउंड 24,000 रुपीज का पीसी देखने को मिल जाएगा। मैक्सिमम प्राइस अगर कॉस्ट करे तो 25,000 है, बट मैंने ख्याल कि यार इतना ज्यादा कॉस्ट करेगा ये, आपको इंशाल्लाह 24,000 या 23,000 में भी मिल सकता है। अब बात करते हैं सीधा यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड ग्राफिक्स कार्ड की। फॉर द ग्राफिक्स कार्ड हमारे पास सिर्फ 2 ऑप्शन बचते हैं आज की टाइम पे। ग्राफिक कार्ड की प्राइस थोड़ी सी बढ़ रही है, तो इसीलिए आपको अगर GTX 962GB देखने को मिल जाए इस रेंज में तो आप उसको बाय कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पर RX 564GB बाय कर सकते हैं। दोनों ग्राफिक कार्ड अपने लेवल पे बिल्कुल बेस्ट है, और अगर आपने प्योर गेमिंग की तरफ जाना है तो RX 560 इज क्वाइट गुड, बट स्टिल आप दोनों में से कोई भी ग्राफिक कार्ड बाय कर सकते हैं जिसकी कंडीशन ज्यादा बेहतर हो और आपको सही प्राइस में मिल रहा हो। तो यही यहाँ पे सिंपल पूरा पीसी था। बेंचमार्क्स की बात करें तो यार आपको जो गेम्स आप प्ले करना चाहते हैं इंशाल्लाह वो तमाम गेम्स को प्ले हो जाएंगे। बेहतर तरीका ये है कि आप YouTube पे जाएं, वहां पे जाके तमाम स्पेसिफिकेशंस को पुट करें और जो गेम आप प्ले करना चाहते हैं उसको सिंपली सर्च करें साथ में, तो आपको जो रिजल्ट्स मिलेंगे वहां पे आपको तमाम ही बेंचमार्क्स मिल जाएंगे। इसके अलावा फ्यूचर अपग्रेडेशन की बात करें तो सिंपल आप यहाँ पे रैम जिस तरह मैंने कहा कि आप 16GB तक कर सकते हैं, जिससे ही परफॉर्मेंस काफी ज्यादा आपकी बूस्ट हो जाएगी। इसके अलावा आप यहाँ पर प्रोसेसर अपग्रेड कर सकते हैं। मदरबोर्ड आपका सेम है तो आप यहाँ पर i7 4th जनरेशन भी लगा सकते हैं जो कि काफी अच्छा प्रोसेसर है। अदरवाइज आप यहाँ पर 4th जनरेशन में K वाला प्रोसेसर भी लगा सकते हैं जो कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा, और अगर तो मूड हुआ तो बाद में ग्राफिक्स कार्ड भी अपग्रेड कर सकते हैं। सो दैट्स इट, यही बताना था मैंने आज की वीडियो में। वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और इसके अलावा दीगर चैनल पर वीडियोस अपलोड हैं, सामने स्क्रीन पर दिख रही होंगी, जल्दी से जाके देख लो।